अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं आपका दोस्त हकीम नादिर अली नूरी दवाखाना से। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और जो नुस्खे नूरी दवाखाना में आप तक पहुंचाए जा रहे हैं उनका इस्तेमाल करके आपको फ़ायदा भी हो रहा होगा। दोस्तों, बहुत ही अच्छी जानकारी मैं आज आपको बताऊंगा। बहुत ही पावरफुल जानकारी, बहुत ही अच्छी मेडिसिन की जानकारी आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, आपसे गुजारिश है वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपने अभी तक नूरी दवाखाना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी दबाएं ताकि आने वाली नई वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा हमारी हड्डियों में जो टाइफाइड बस जाता है वो निकलता नहीं है। अंग्रेजी मेडिसिन का इस्तेमाल करके हम थक गए हैं, लेकिन कभी बुखार आ जाता है और कभी तेज़ हो जाता है, कभी कम हो जाता है, लेकिन जड़ से उस बीमारी का इलाज नहीं हो पाता। दोस्तों, ऐसे ही हमारे लंग्स, हमारे फेफड़ों में, हमारे सीने में खांसी होती है। अंग्रेजी मेडिसिन का हम इस्तेमाल करते हैं, कुछ दिनों के लिए जो है रुक जाती है और वो बलगम हमारे सीने में जम जाता है, वो निकलता नहीं है। वो जो है बलगम वहाँ पे सूखता रहता है। उसी के कारण बस उसी से जो है मतलब हमारे दमा और सांस की दिक्कत हो जाती है, जो काफ़ी परेशानी की बात है। दोस्तों, इसी मर्ज को, इसी बीमारी को दूर करने के लिए आज मैं आपको बताऊंगा बहुत ही पावरफुल आयुर्वेदिक मेडिसिन। इंशाअल्लाह अगर आपने इसका 40 दिन या 50 दिन इस्तेमाल कर लिया तो हड्डियों में बसा हुआ बुखार जो आपका 3 साल, 5 साल, 10 साल से नहीं निकला हो, या हमारे शरीर में दमा, सांस की दिक्कत हो, खांसी हो और जो बलगम हमारे मतलब सीने में जमा हुआ है वो नहीं निकला हो, तो दोस्तों इस मेडिसिन का, इस आयुर्वेदिक मेडिसिन का आप इस्तेमाल करें। जैसे आप ये स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, खमीरा मरवारीद खास, खमीरा मरवारीद खास का आप इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह कैसा भी सीने में जमा हुआ बलगम, सीने में खांसी की समस्या, दमा की समस्या और सांस लेने में तकलीफ़ होती है, सांस की समस्या और हड्डियों में 10 साल, 5 साल कैसा भी पुराना जो है बुखार अगर आपका जमा हुआ है, निकला नहीं है, तो इंशाअल्लाह इस मेडिसिन से बुखार और जो है सीने की समस्या, सीने की बीमारी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। दोस्तों, आप इसका जो है इस्तेमाल करिए, किसी भी मेडिकल स्टोर पर ये बआसानी जो है मिल जाएगा आपको। दूसरों तक भी पहुंचाएं, ये जानकारी दूसरों को शेयर करें ताकि जो सीने की बीमारियों से रिलेटिव परेशान हैं, सांस, दमा और खांसी से परेशान हैं, टाइफाइड हमारे शरीर की हड्डियों में बस जाता है, वो निकलता नहीं है, उस बीमारी से जो है वो परेशान हैं, तो दोस्तों इसका इस्तेमाल करें। जो है काफ़ी अच्छे इसके बेनिफिट्स हैं और ये समस्या जो है दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज, शब्बा खैर।